दरवाजे के बाहर से आवाज आई कि दरवाजा खोलो, मैं हूँ, ये तुम्हारा बाप हूँ। ये सुनते ही मैं खुश हो गया और बोला दादा ठीक है, दादा वापस आ गए हैं। और मैं दौड़कर दरवाजा खोलने ही वाला था कि दादी ने मुझे जोर से खींच लिया और बोली बेटा बाहर मत जाना, वह तेरा दादा नहीं है। मैं बोला ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो दादाजी की ही आवाज है। चाचा भी बोला हाँ अम्मा, ये तो मेरे बाप की ही आवाज लग रही है, इसमें कोई गलती नहीं हो सकती। बाहर से फिर आवाज आई जल्दी दरवाजा खोलो, घूरी जंगल से बाहर आ गई है, मुझे अंदर आने दो। दादा की आवाज सुनते ही चाचा बिना कुछ सोचे घर का दरवाजा खोलकर आंगन की तरफ भागे और सीधा बड़ा दरवाजा खोलने लगे। मैं घबरा गया और पूरी ताकत से उन्हें पकड़ लिया और बोला काका मत जाओ, ये जरूर तुम्हारे बाप नहीं है। तुम्हारे बाप तो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं, वह कभी दरवाजा सिर्फ 3 बार नहीं खटखटाते। मेरी बात सुनते ही चाचा को भी कुछ गड़बड़ लगी और हम तीनों तुरंत वापस घर में घुस गए और दरवाजा बंद करके कुंडी लगा ली। फिर चाचा ने सीढ़ी लगाई और छत पर चढ़ गए ताकि बाहर देख सकें कि आखिर कौन है। जैसे ही चाचा ऊपर चढ़े और बाहर देखा तो डर के मारे सीढ़ी से नीचे गिर पड़े। दादी घबरा कर बोली अरे लोचन, तुमने ठीक से देखा भी है या नहीं, बाहर सच में तुम्हारे बाप नहीं है क्या? चाचा कांपती आवाज में बोले मैंने गलत नहीं देखा, मैंने आंगन के बाहर जो सिर देखा वह आंगन के दरवाजे से भी ऊंचा था। मेरे बाप इतने लंबे नहीं हो सकते, वह जरूर मेरे बाप नहीं है। इतना कहते ही बाहर से दरवाजा और जोर से पीटा जाने लगा। ऐसा लग रहा था जैसे 2 बार और जोर पड़ा तो दरवाजा टूट ही जाएगा। हम तीनों डर के मारे कांप रहे थे और सांस तक नहीं ले पा रहे थे। आखिरकार दादी ने खुद को संभाला और बाहर से बोली ठहरो, मैं अभी दरवाजा खोलने आ रही हूँ। फिर दादी ने चाचा से कहा कि मुझे रजनी के साथ रजाई में छिपा दो और बोली बेटा चाहे कुछ भी हो तुम आवाज मत निकालना, जब तक तुम बाहर नहीं आओगे घूरी तुम्हें नहीं ढूंढ पाएगी। बाहर से फिर आवाज आई जल्दी दरवाजा खोलो, अगर मैंने घूरी को यहाँ खींच लिया तो हम सब मारे जाएंगे। इस बार घूरी ने हमें सच में निशाना बना लिया है, अगर वह अंदर आ गई तो मैं उसे लड़ जाऊंगा। चाचा बोले अम्मा तुम रजनी को लेकर सीढ़ी से कूदकर पड़ोसी रामलाल के घर चली जाओ। दादी बोली नहीं, अगर घूरी घर में घुस आई तो तुम उसे रोक नहीं पाओगे। फिर दादी को याद आया और बोली घूरी शायद बारूद से डरती है, तुम घर में रखे पटाखे निकालो। पहले गांव वाले पटाखों से ही उसे भगाते थे। फिर चाचा जल्दी से कमरे से कुछ पटाखे ले आए और दरवाजे की तरफ फेंक दिए। दरवाजे के बाहर पटाखों के फटने की तेज आवाज आई। कुछ पल की शांति के बाद बाहर से आवाज आई अभी तो त्योहार भी नहीं है, दिन दहाड़े पटाखे क्यों फोड़ रहे हो? वह भागा नहीं। दादी घबरा कर बोली लोचन अब तो बाहर सच में तुम्हारे बाप ही होंगे। यह सुनकर दादी दरवाजा खोलने ही वाली थी कि चाचा ने उन्हें रोक लिया और बोले बाहर नहीं जाना। मैंने सीढ़ी से नीचे जो हाथ देखा था उसकी उंगलियां मेरे बाप जैसी बिल्कुल नहीं थी। दादी बोली कोहरा बहुत था, तुमने ठीक से नहीं देखा, आवाज और बोलने का तरीका तो बिल्कुल उन्हीं जैसा है। दादी और चाचा के बीच बहस होने लगी। तभी मेरे दिमाग में एक बात आई और मैंने कहा दादा जब घर से निकले थे तो पटाखे लेकर गए थे ना, आप उनसे कहो कि एक पटाखा जला दे, घूरी बारूद से डरती है, वह कभी नहीं जलाएगी। दादी खुश होकर बोली हाँ मेरा पोता कितना समझदार है। फिर दादी बाहर बोली अरे लोचन के बाप 2 पटाखे जला दो, तब मानेंगे कि तुम ही हो। बाहर से आवाज आई मेरी बीड़ी खत्म हो गई है, मैं पटाखा कैसे जलाऊं? दादी बोली अगर बाहर सच में तुम्हारे बाप है तो वह भी खतरे में है। चाचा बोला और अगर वह घूरी है तो यह दरवाजा भी ज्यादा देर नहीं टिकेगा। तभी बाहर से चीख सुनाई दी बचाओ, घूरी घूरी गांव में घुस आई है। फिर आवाज आई अरे मूर्ख, दरवाजा खोल, अपने बाप को अंदर आने दे। ये सुनते ही चाचा दौड़कर दरवाजा खोलने लगे, लेकिन मेरे दिल में कुछ अजीब सा डर था जो मैं समझ नहीं पा रहा था। अगले ही पल दरवाजा खुल गया और एक काला सा भारी साया पूरे दरवाजे को ढककर खड़ा हो गया।